आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आपके फ़ोन में कॉल लगाने पर आवाज़ नहीं आ रही है या फिर आवाज़ नहीं जा रही है तो ये प्रॉब्लम ठीक कैसे करें। तो इसके लिए आप अपने फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करिए, उसके बाद नीचे आइए और नीचे आने पर ऐप्स आएगा, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स आएगा या फिर ऐप मैनेजर आएगा या फिर ऐप मैनेजमेंट आएगा। तो इन तीनों में से किसी एक नाम से आपके फ़ोन में आ सकता है। तो यहाँ पे हमारे फ़ोन में मैनेज ऐप्स आ रहा है, तो इस पर क्लिक करिए और इसे ओपन करिए। अब इसे ओपन करने के बाद आपके फ़ोन के सारे ऐप आ रहे हैं। तो यहाँ पे आने के बाद नीचे आइए, नीचे आने पर आएगा डायलर यानी कि आपके मोबाइल का फ़ोन ऐप। तो कुछ इस तरीके से फ़ोन के नाम से आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद ऐसा इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आने का दूसरा तरीका है, डायलर पे 2 से 3 सेकंड प्रेस करिए, उसके बाद ऐप इन्फो आएगा, तो इस पर क्लिक करिए। तो यहाँ पे अब आने के बाद नीचे फोर्स स्टॉप आएगा, तो इस पर क्लिक करिए, उसके बाद ओके करिए। ऊपर स्टोरेज पे क्लिक करिए, नीचे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, उसके बाद ओके करिए। तो ये करने के बाद बैक आइए, उसके बाद फ़ोन सर्विसेज पे क्लिक करिए, इसे फोर्स स्टॉप करिए, स्टोरेज पे क्लिक करिए, क्लियर ऑल डेटा करिए, ओके करिए। उसके बाद बैक आ जाइए और बैक आने के बाद अब सेटिंग में ऊपर आएगा ये सिम कार्ड एंड मोबाइल नेटवर्क, इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आएगा सिम 1 सिम 2। तो जिस सिम से आप कॉल कर रहे हैं उस सिम कार्ड को सेलेक्ट करिए। हम क्लिक करेंगे सिम 1 पे। तो इस पर क्लिक करने के बाद अब नीचे आएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप, तो इस पर क्लिक करिए। उसके बाद आएगा 2G 3G 4G, तो आप 4G सेलेक्ट करिए। बट अगर आपके फ़ोन में 4G नहीं आएगा तो प्रेफर LTE आएगा, तो प्रेफर LTE पे क्लिक करिए। तो अब इस पर क्लिक करने के बाद इसे सेलेक्ट करने के बाद नीचे मोबाइल नेटवर्क आएगा, इस पर क्लिक करिए। ऊपर आएगा ऑटोमेटिकली सेलेक्ट नेटवर्क, तो ये अगर आपका ऑन है तो इसे ऑफ़ करिए। ऑफ़ करने पर नीचे नेक्स्ट आएगा, इस पर क्लिक करिए, ओके करिए। अब ये सर्चिंग लेगा, तो यहाँ पे 10 से 15 सेकंड वेट करिए। तो यहाँ पे नेटवर्क सेलेक्ट होने के बाद अब इसे ऑन करिए, इसे चालू करिए। उसके बाद बैक आ जाइए और यहाँ पे अब अपने फ़ोन में एक बार फ़्लाइट मोड यानी कि एरोप्लेन मोड ऑन करिए, उसके बाद इसे ऑफ़ करिए। तो ये सारी अब सेटिंग्स अप्लाई करने के बाद यहाँ से बाहर आइए। अब अपने फ़ोन को एक बार बंद करके चालू करिए या फिर अपने फ़ोन को रीस्टार्ट करिए। अब चेक करिए आपके फ़ोन से कॉल करने पर आवाज़ आ रही है या फिर आवाज़ जा रही है। तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम को ठीक करें। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें।